हेलो, नमस्कार, आदाब मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप। दोस्तों, इस दुनिया में अलग अलग तरह के जानवर हैं और उन जानवरों की अलग अलग तरह की हरकतें हमें देखने को मिलती हैं। लेकिन ज्यादातर ये देखने को मिलता है कि अक्सर जानवर इंसानों से डरते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह जानवरों ने इंसानों पर हमला कर दिया और उनकी जान ले ली। और यकीन मानिए, इस वीडियो को देखकर आप सब चौंक जाएंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो में बहुत सस्पेंस है और इसे देखने पर आपको पता चलेगा कि जंगली जानवरों से बचना कितना जरूरी है। तो सबसे पहले बात करते हैं शेरों के हमले की। तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, शेर जंगल का राजा होता है। तो आप इस पिक्चर में देखेंगे कि एक लड़की वहां पर खड़ी है और शेर वहीं पर बैठा हुआ है। लड़की अपने बगल में खड़े आदमी से बात कर रही थी और पता नहीं उस लड़की ने क्या कह दिया कि शेर को बुरा लग गया और उसने अचानक उस पर हमला कर दिया। उसके बाद लड़की का क्या हुआ पता नहीं, लेकिन सूत्रों की माने तो लड़की की हालत बहुत ज्यादा सीरियस हो गई थी। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से घंटी वाला बटन दबाकर ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि हमारी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे व्हेल की, जो कि दुनिया की सबसे लार्जेस्ट लिविंग क्रीचर है। तो बात है साल 2019 की। साउथ अफ्रीका के समुद्र में एक गोताखोर अपने ट्रूप के साथ गोता लगा रहा था। वहीं पर व्हेल ने उस पर हमला कर दिया और उसे अपने मुंह में भर लिया। वो व्हेल 66 फुट लंबी और 25 टन की थी। मछलियां खाते खाते उस व्हेल के मुंह में गलती से आदमी आ गया था, लेकिन जब उसको इस बात का पता चला, उसने उसको तुरंत मुंह से बाहर निकाल दिया और उस आदमी को एक खरोंच तक नहीं आई। अब वो आदमी समुद्र में कभी गोता नहीं लगाएगा। अब बात करते हैं टाइगर की, जो कि शेर से ज्यादा खतरनाक जानवर है। ये वीडियो दिल्ली के जू की है, जहां पर एक आदमी गलती से टाइगर के एरिया में गिर जाता है। टाइगर को सामने देखकर वो बहुत ज्यादा डर जाता है और अजीब सी हरकतें करने लगता है। दोस्तों, ऐसा अगर मेरे साथ होता तो शायद मैं भी ऐसा ही करता। टाइगर ने बिना कोई रहम किए उस आदमी की गर्दन दबोच ली और उसको घसीट कर ले गया। और जब जू की सिक्योरिटी आई तो उस आदमी की जान जा चुकी थी। आइए अब बात करते हैं बुल्स की और जंगली भैंसे की। दोस्तों, बैल या जंगली भैंसा एक बहुत ही ताकतवर जानवर है, जिसके सींग बहुत ही खतरनाक होते हैं और ये सींग जानलेवा भी साबित हो सकते हैं। आम आदमी के बस की बात नहीं है कि वो किसी बैल को काबू में कर सके। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे इस जंगली भैंसे ने इस कार पर हमला कर दिया और इसके दरवाजे में छेद कर दिया। वो तो किस्मत अच्छी थी कि कार में बैठे लोगों को चोट नहीं आई। वहीं इस वीडियो में ये बैल इस कार को लगभग पलट ही देता है। दोस्तों, अब बात हिप्पो की करते हैं। ये जानवर बहुत ही खतरनाक होते हैं और ये इंसानों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। इनका वजन 1800 किलो तक हो सकता है। मगरमच्छ जैसे खतरनाक जानवर भी इनसे डरते हैं। साउथ अफ्रीका के एक आदमी ने हिप्पो के एक बच्चे को पाल रखा था। कुछ सालों बाद जब वो हिप्पो बड़ा हुआ तो उसका वजन 1200 किलो हो गया था। एक दिन उसके मालिक को उसे खाना देने में देरी क्या हुई, उस हिप्पो ने अपने मालिक को ही मौत के घाट उतार दिया। उसके बाद से हिप्पो को पेट के तौर पर रखना बैन कर दिया गया। आइए अब बात करते हैं राइनोसोरस के बारे में। दोस्तों, ये बड़े ही ताकतवर जानवरों में से एक है। अफ्रीका में इनका वजन 2 टन से ज्यादा देखने को मिलता है और ये 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ भी सकते हैं। और जब इनको किसी चीज से खतरा लगता है तो ये सीधे उस पर हमला कर देते हैं। जैसे कि इस क्लिप में आप देख सकते हैं कि कैसे इस राइनो ने इस टूरिस्ट से भरी कार पर भी हमला कर दिया। वो तो दाद देनी पड़ेगी उस गाड़ी के ड्राइवर को, जिसने अपनी सूझबूझ से गाड़ी को तुरंत वहां से निकाल लिया, वरना पता नहीं क्या हो जाता। वो राइनो उस गाड़ी का कुछ भी कर सकता था।
अब बात करते हैं हाथी की। दोस्तों, हाथी के बारे में हम सब जानते हैं, ये बहुत ही ताकतवर और बड़े जानवर होते हैं। इनका वजन 6 टन के आसपास होता है और ये बिल्कुल भी आक्रामक नहीं होते। पर हाँ, कभी कभी ये नाराज जरूर हो जाते हैं, और जब इतना बड़ा जानवर नाराज हो जाए तो उसको संभालना नामुमकिन है। ऐसा ही वेस्ट बंगाल के एक गांव में हुआ, जहां एक हाथी ने बहुत तोड़फोड़ मचाई और लोगों को मारना शुरू कर दिया। उसके डर से गांव के लोग अपने मकान छोड़कर भागने लगे। पुलिस भी उस हाथी का कुछ नहीं कर पा रही थी और वो उसको शूट भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि 1-2 गोली से हाथी का कुछ नहीं बिगड़ने वाला था। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की टीम ने भी उसे पकड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो भी उसे पकड़ नहीं पाए और फिर आखिर में वो हाथी जंगल भाग गया। दोस्तों, आइए अब बात करते हैं गुमोस पाइथन के बारे में। दोस्तों, ये सांप दुनिया के 5 बड़े सांपों में से एक है। ज्यादातर ये 12 फुट लंबे होते हैं, पर कभी कभी ये 18 फुट लंबे भी पाए जाते हैं, और इनको पालतू बनाना अपनी जान की बाजी लगाने के बराबर है। 1996 में एक आदमी ने, जिसकी उम्र 23 साल थी, इसे $300 में खरीदा था। उस आदमी ने इस सांप को एक पिंजड़े में डाल कर दिया, क्योंकि वो पाइथन 13 फुट लंबा था। उसने उस पिंजड़े को तोड़ दिया और अपने मालिक को मौत के घाट उतार दिया। 3 दिन बाद पुलिस को उसकी मौत का पता चला और पाइथन भी अपने मालिक की जान लेने के बाद वहां से निकल गया और उसका आज तक पता नहीं चल पाया। इस वीडियो में हम बात करेंगे सांप की, जो कि एक बहुत ही जानलेवा जानवर है। वैसे तो ये ज्यादातर जंगल में ही मिलते हैं, लेकिन कभी कभी ये ऐसी जगह पर भी मिल जाते हैं जहां पर आप सोच भी नहीं सकते। जैसे कि इस वीडियो में एक आदमी बैठा हुआ था और वहीं पर एक सांप आ जाता है और उस पर हमला कर देता है, लेकिन वो आदमी बिना घबराए उस सांप को अपने पैरों से दबाकर पकड़ लेता है। तभी वहां की सिक्योरिटी आ जाती है। बताया जाता है कि उसके बाद वो उस सांप को दूर कहीं जंगल में छोड़ आता है। इसी तरह बहुत से जानवर हैं जो हमला करते हैं और बहुत से लोगों की जान भी ले लेते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हमने आपको जानवरों के इंसानों पर जानलेवा हमलों के बारे में बताया। आशा है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, इस वादे के साथ कि बहुत जल्द होगी एक और मजेदार वीडियो के साथ मुलाकात। खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए।